लक्ष्मी माँ कर्मों से घर में प्रवेश करती हैं। वो मेहनती हाथों को पहचानती हैं और आलसी हाथों से रूठ जाती हैं। आज के दौर में लोग कहते हैं किस्मत साथ नहीं दे रही है। अरे भाई, किस्मत तो दरवाजे पे दस्तक देती है, पर खोलना तो तुम्हें ही पड़ता है। मेहनत दीपक की लौ है, जितनी बढ़ाओगे उतनी रोशनी बढ़ेगी। पर लापरवाही वो हवा है जो एक झोंके में सब बुझा देती है। इसलिए याद रखो, लक्ष्मी आती है कोशिश से।